नमस्कार, आप જોઈ રહ્યા છો ગુજરાતની નંબર 1 ન્યૂઝ ચેનલ ઝી 24 કલાક ફટાફટ ખબર સાથે હું છું ધરા। સૌથી પહેલા શરૂઆત કરીએ કોરોના ગાઈડલાઈન પર। મુખ્યમંત્રી વિજય રૂપાણીએ કહ્યું છે, ખુલ્લા મેદાનમાં યોજાતા કાર્યક્રમો લોકોની સંખ્યામાં કોઈ લિમિટ નહીં હોય। લગ્નમાં 100 માણસો માટે કેન્દ્રની ગાઈડલાઈન છે। જાહેર મેદાન માટે સંખ્યાની મર્યાદાની કોઈ ગાઈડલાઈન નથી। જૂનાગઢમાં એલઆરડીના સ્ટાફે રમેલા ગરબા અંગે ડીજીપીએ આપ્યા નિવેદન। ટ્રેસ દૂર કરવા માટે રમ્યા હતા ગરબા, સાથે જ કહ્યું કે આ ગરબામાં જેટલા પણ લોકો હતા તેમના કોરોના ટેસ્ટ થયેલા હતા, કોઈને પણ કોરોનાની અસર ન હતી। જેણે માસ્ક નહોતા પહેર્યા તેમને નોટિસ આપવામાં આવી। સીએમએ કહ્યું કે વિકાસની પ્રાથમિક શરત કાયદો વ્યવસ્થા છે। લેન્ડ ગ્રેબિંગ માટે ખાસ કાયદો બનાવવામાં આવ્યો છે। કોંગ્રેસના શાસનમાં માથાભારે તત્વોની રંજાડ હતી। એન્ટી કરપ્શન બ્યુરોએ ફ્રી હેન્ડ આપ્યા, જરૂર પ્રમાણે વધારાનો સ્ટાફ પણ ફળવાશે। 1995થી ચાલતા આરએલ સેલને નાબૂદ કરવામાં આવ્યો। સીએમએ જણાવ્યું કે રક્ષક જ ભક્ષક બને તે કોઈ સંજોગોમાં ચલાવી લેવામાં નહીં આવે। આવનારા દિવસોમાં પોલીસના યુનિફોર્મમાં કેમેરા લાગશે। તમામ જિલ્લામાં સાયબર પોલીસ સ્ટેશન કાર્યરત કરશે। પીઆઈ અને પીએસઆઈના ડ્રેસમાં બોડી કેમ લગાવવામાં આવશે। મુખ્યમંત્રી વિજય રૂપાણીની પ્રેસ કોન્ફરન્સ યોજી, તેમાં એન્ટી કરપ્શન બ્યુરોની કામગીરી મુખ્યમંત્રીએ વખાણી। એસીબી ચીફે અપ્રમાણસર મિલકત મામલે જણાવ્યું કે 2020માં અપ્રમાણસર મિલકતના રૂપિયા 50 કરોડના કેસ પહેલા કરતા કેસમાં વધારો થયો। એસીબી ચીફ કેશુ કુમારે જણાવ્યું કે અત્યાધુનિક ટેકનોલોજીનો ઉપયોગ કરીને કામ કરવામાં આવ્યું। 2020માં 310 લોકોને પકડવામાં આવ્યા। 41% કેસોમાં એસીબીને સફળતા મળી। ડીજીપી આશીષ ભાટિયાએ જણાવ્યું કે રાજ્યમાં નાસ્તા ફરતા આરોપીને ઝડપી પાડવા ખાસ ઝુંબેશ હાથ ધરવામાં આવી। 90 લોકોને પાસા હેઠળ જેલમાં મોકલવામાં આવ્યા। રાજ્યની શાંતિ અને સલામતી માટે કાયદો બનાવવામાં આવ્યો। કર્ણાટકના શિમોગા જિલ્લામાં ભેદી ધડાકાથી 10થી વધુ લોકોના મૃત્યુ થયા। ધડાકો એટલો પ્રચંડ હતો કે કેટલાક ઘરને પણ નુકસાન પહોંચ્યું। માઇનિંગ ડિટોનેટર કારણે ધડાકો થયો હોવાનું અનુમાન। આરએસએસના સુપ્રીમો મોહન ભાગવત આજથી 5 દિવસ ગુજરાતની મુલાકાતે। રાજકોટ અમદાવાદમાં કરશે સંઘના પદાધિકારીઓ સાથે બેઠક। સંઘના વિવિધ આયામ પર કરશે ચર્ચા। આરએસએસના વ્યાપ શાખાઓની કામગીરી સહિત મુદ્દાઓ પર ચર્ચા થશે। 26 જાન્યુઆરીએ અમદાવાદ સંઘ કાર્યાલય ખાતે કરશે ધ્વજવંદન। દિલ્હીમાં ખેડૂતો અને સરકાર વચ્ચે 11મી તબક્કાની બેઠક શરૂ। બેઠકમાં ખેડૂતો સરકારના પ્રસ્તાવ અંગે જવાબ આપશે। જોકે ખેડૂતોએ પોતાની બેઠકમાં જ સ્પષ્ટ કર્યું હતું કે તેઓ કોઈ સમજૂતી કરવા માંગતા નથી। જ્યાં સુધી ત્રણેય કૃષિ કાયદા રદ ન થાય ત્યાં સુધી આંદોલન ચાલુ રહેશે। દિલ્હીમાં યોજાનારી 26 જાન્યુઆરીની ટ્રેક્ટર પરેડ માટે ખેડૂતોએ શરૂ કરી તૈયારીઓ। ટ્રેક્ટર રેલીમાં 20 રાજ્યોના ખેડૂતો જોડાશે। 1 લાખ ટ્રેક્ટર પરેડમાં જોડાશે। એક ટ્રેક્ટર પર 4 થી 5 લોકો જ બેસી શકશે। 5000થી વધારે વોલેન્ટિયર્સ આ પરેડમાં વ્યવસ્થા સંભાળશે। દિલ્હીમાં ખેડૂત આંદોલનના કારણે વેપારીઓને અંદાજે 50,000 કરોડ રૂપિયાનું નુકસાન। આ જાણકારી વેપારી સંગઠને કેટે આપી। કેટે ખેડૂતોને આંદોલન પાછું ખેંચવાની અપીલ કરી અને લોકોના હિતના વિચાર કરીને સરકારે આપેલા પ્રસ્તાવનો સ્વીકાર કરવા અપીલ કરી। રાજકોટમાં ઓલ ઇન્ડિયા કિસાન સંઘર્ષ સમિતિના સભ્યોએ જમાવ્યું કે દિલ્હીનું આંદોલન આગળ કેમ વધારવું એ અંગે ચર્ચા કરવામાં આવી। દિલ્હી બોર્ડર પર અલગ અલગ રાજ્યોના ખૂબ મોટી સંખ્યામાં ખેડૂતો ઉપસ્થિત રહેશે। અમરેલીના બાબરા માર્કેટિંગ યાર્ડમાં કપાસની સારી આવક। મોટી સંખ્યામાં ખેડૂતો કપાસ લઈ માર્કેટિંગ યાર્ડ પહોંચ્યા। યાર્ડમાં 14,000 મણ કપાસની આવક થઈ। કપાસના 1,080 થી 1,200 રૂપિયા ભાવ મળે છે। આ સાથે એક મહત્વની ખબર દાહોદથી। દાહોદના લીમખેડામાં એસટી બસને નડ્યો છે અકસ્માત। ટ્રક સાથે એસટી બસ અથડાતા 6 લોકો ઇજાગ્રસ્ત થયા છે। આ મોટી ખબર દાહોદથી સામે આવી રહી છે। અકસ્માત સર્જાયો છે। રામપુરાથી સુરત જઈ રહી હતી આ એસટી બસ, પંચર માટે ઉભેલી ટ્રકને પાછળ એસટી બસ અથડાઈ। અકસ્માત બાદ બસ છોડી ડ્રાઈવર ફરાર થયો છે। ઇજાગ્રસ્ત લોકોને સારવાર માટે હોસ્પિટલમાં ખસેડવામાં આવ્યા છે। પંચર માટે ઉભેલી ટ્રકની પાછળ એસટી બસ અથડાઈ હતી। આ સમગ્ર અકસ્માતમાં કેટલાક લોકો ઇજાગ્રસ્ત થયા છે, જેમને સારવાર માટે હોસ્પિટલમાં લઈ જવામાં આવ્યા છે। સંવાદદાતા હરીન ચાલિહા ફોનલાઈન પર જોડાયા છે। હરીન, જે અકસ્માત થયો છે કઈ દિશામાં તપાસ હાથ ધરવામાં આવી છે? કેટલા લોકો ઇજાગ્રસ્ત થયા છે? શું પરિસ્થિતિ?
जी सौ प्रथम तो आपने जणावी दऊं के जे दाहोद गोधरा हाईवे छे सूरत जे एसटी बस जती हती त्यारे जे लिमखेड़ा हाईवे छे तेना रस्ता वच्चे एक पंचर ट्रक उभी हती जेने पाछळथी धड़ाकेभेर एसटी बस चालके एक्सिडेंट करी दीधो छे। अकस्मात थता बस में बैठेला 5 जेटला मुसाफरो इजाग्रस्त थया छे तेओने तात्कालिक 108 द्वारा सरकारी दवाखाने खसेड़वामां आव्या छे अने हाल जे फरार ड्राइवर छे तेनी शोधखोळ हाथ धराई छे। जी बिल्कुल थी हरिना आभार आपनो जानकारी बदल। तो अकस्मात ने समग्र घटना सामने आवी छे, पुलिस द्वारा हाल तपास तेज करवामां आवी छे, जो के ड्राइवर बस मूकीने फरार थयो छे। सुरेन्द्रनगरना चोटीलाना कोंग्रेसना धारासभ्य ऋत्विक मकवाणानो धार्मिक प्रसंगमां धूणतो वीडियो वायरल थयो। माताजीना धार्मिक प्रसंगमां चलणी नोटो पण उड़ावामां आवी। सूरतना ओलपाड 84 तालुकानी खरीद वेचाण संघनी चूंटणी योजाई, जाहेर 29 फेब्रुआरी चूंटणी जोया जाशे। उम्मीदवारी माटे 27 जान्युआरी थी 2 फेब्रुआरी सुधी नोंधणी करावामां आवशे। वडोदरामां तंत्रए एडवर्स इवेंट फॉलोइंग कम्युनिकेशन मार्ट कमिटी रचना करी छे। कोरोना रसीनी आड़असर केम तपास करवामां कमिटी बनावामां आवी। फॉरेंसिक एक्सपर्ट, ड्रग्स इंस्पेक्टर, एपिडेमिक ऑफिसर सहित 22 सभ्योनी आ कमिटी छे। पालिकाना आरोग्य साथे अमलदार डॉक्टर देवेश पटेल ने कमिटीना अध्यक्ष बनावामां आव्या। वडोदराना पादरामां आरोग्य कर्मचारीओनी हड़ताल बाद वेक्सिनेशन प्रथम वक्त अपाई कोरोना वेक्सिन। खानगी होस्पिटलना तबीबोए लीधी कोरोना वेक्सिन। पादरामां आवेली खानगी तेमज सरकारी होस्पिटलना तमाम तबीबोए लीधी छे वेक्सिन। पीएम मोदीए पोताना संसदीय मत विस्तार वाराणसीमां रसी लेनार लोको साथे वातचीत करी। रसी लीधा बाद केवी असर रही अने अनुभव केवा रह्या ते विशे चर्चा करवामां आवी। प्रथम चरणमां रसी लेनार 6 लोको साथे वीडियो कॉन्फरन्सथी चर्चा करी। पीएम मोदीए वैज्ञानिकोनी प्रशंसा करी। तेमणे कह्युं के वैज्ञानिकोए खूब ज मेहनत करी छे। वैज्ञानिको आधुनिक समयना ऋषि छे। साथे ज पीएम मोदीए फ्रंटलाइन वोरियर्स मेडिकलना स्टाफनी कामगीरी पण बिरदावी। वधु लोको रसी लेवा माटे लोको प्रेराय ते माटे अनुभवो शेर करवामां आव्या। भारतमां एक दिवसमां कोरोनाना नवा 14,545 केस नोंधाया, जयारे 163 दर्दीना मृत्यु थया। अत्यार सुधीमां कोरोना टेस्टिंगनी कुल संख्या 18.93 करोड़ने पार थई। भारतमां कोरोना सामे रिकवर थयेला दर्दीओनी संख्या 1.2 करोड़ने पार। एक दिवसमां कोरोना सामे 18,002 लोको रिकवर थया, त्यारे देशमां रिकवरी रेट 96.78% पहोंच्यो। बीजी तरफ अत्यार सुधीमां 10.43 लाखथी वधु लोकोए वेक्सिन लीधी। भारतमां कोरोना केस 1,04,26,000 ने पार। अत्यार सुधीमां कोरोनाथी देशमां 1,53,000 वधु दर्दीओए जीव गुमाव्या। आ साथे अत्यार सुधीमां कुल 1,02,82,000 वधु दर्दीओ कोरोना सामे स्वस्थ थया। विश्वमां कोरोनाना कुल केसनी संख्या 9,80,00,000 ने पार, जेमांथी अत्यार सुधीमां 21,00,000 वधु दर्दीओए जीव गुमाव्या। अत्यार सुधीमां 7,04,00,000 वधु दर्दीओ कोरोना सामे स्वस्थ थया। कच्छना धोरणोमां महाबंदरोना अध्यक्षोनी चिंतन बैठक। केन्द्रीय मंत्री मनसुख मांडवियाना अध्यक्षस्थाने योजाया बैठक। शिपिंग मंत्रालय आयोजित 2 दिवसीय चिंतन बैठक शुरू थई। शिपिंग सचिव तमाम महाबंदरोना अध्यक्षोए आ बैठकमां भाग लीधो। साबरकांठाना पोशीनाना दंतराळमां सरपंच साथे थयेली अविश्वासनी दरखास्त माटे सामान्य सभा योजाई, जेमां सरपंच सामे अविश्वासनो मत पसार थयो। चुस्त पोलीस बंदोबस्त वच्चे सभा योजाई। आरएसएसना वडा मोहन भागवत आजे सांजे राजकोट पहोंचशे। आवतीकाले तेओ सौराष्ट्रना तमाम जिल्ला कक्षाना अधिकारीओ अने कार्यकरो साथे 2 दिवस सुधी बैठक योजशे। समाजमां आर्थिक मुश्किलीओ अंगे चर्चा करवामां आवशे। पंचमहालना मोरवा हड़पना कोंग्रेसना सस्पेंडेड एमएलए भूपेन्द्रसिंह खाटनुं थयुं निधन। लांबी मांदगी बाद निधन थयुं। अमदावाद होस्पिटलमां लई जता समये रस्तामां निधन थयुं। खेड़ा नडियाद खाते योजायो संपर्क सरपंच श्री साथे कार्यक्रम। नडियाद मातर वसो तालुकाना सरपंचोथी श्रेष्ठ कामगीरी माटे अपायो एवोर्ड। जुदी जुदी योजनाओ थकी गामना विकास अंगे आव्यो मार्गदर्शन। भरूचमां होस्टेल ग्राउंड खाते जिल्ला कक्षानो 26 जानुआरीनो कार्यक्रम योजाशे। गणतंत्र दिवस ने पगले तड़ामार तैयारीओ शुरू। गणतंत्र दिवस 2021 फूल ड्रेस रिहर्सल 23 जानुआरी योजाशे। परेड विजय चौक थी शुरू थईने नेशनल स्टेडियम सुधी पहोंचशे। दर वर्षे परेड विजय चौक थी 8 किलोमीटर दूर आवेला लाल किला सुधी जाय छे, परंतु आ वर्षे कोरोनाना कारणे परेडनो रूट नानो करवामां आव्यो।
जम्मु कश्मीर में गणतंत्र दिवस की उजवणी तैयारी, सुंदर पर्यटन स्थल गुलमर्ग में कराशे गणतंत्र दिवस की उजवणी, कातिल ठंडी वच्चे गुलमर्ग में फरकावाशे ध्वज, सेनाना जवानों तैयारी में लाग्या। बनासकांठा पालनपुर में माजी सैनिक सेवा फाउंडेशन जिला कलेक्टरे आवेदन, शहीद जवान परिवार ने 1 करोड़ की आर्थिक सहाय, पुत्रनी सरकारी नौकरी, विविध प्रश्नों उकेलवा सहित की मांग करवामां आवी। सोनिया गांधी की अध्यक्षता में कांग्रेस की वर्किंग कमिटी की बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंस से योजाई, जिसमें सोनिया गांधी खेडूत आंदोलन मामले मोदी सरकार पर प्रहारों कर्या, साथ ही मोदी सरकार ने अहंकारी गणाव्या। तेमणे वधुमां कह्युं के कृषि कायदा निर्णय विचार्या वगर लेवामां आव्यो। कांग्रेस की वर्किंग कमिटी की बैठक में कांग्रेस अध्यक्ष पद माटे करवामां आवी चर्चा, आ वर्षे मे महीना में योजाशे कांग्रेस अध्यक्ष पद की चूंटणी, साथ ज बैठक में बजेट अंगे सरकार ने घेरवानी रणनीति पर चर्चा करवामां आवी। पीएम मोदी असम ना तेजपुर सेंट्रल यूनिवर्सिटी ना 18मा दीक्षांत समारोह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग थी संबोधन कर्यु। वर्ष 2020 में पास थनारा विद्यार्थियों ने डिग्री और डिप्लोमा की पदवी आपवामां आवी। पीएम मोदी संबोधन में विद्यार्थियों ने कहु, देश भविष्य माटे तमे काम करो छो, रिस्क लेवा अने प्रयोग करवाथी डरशो नहीं। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी आगामी 23 जानुआरी कोलकाता की मुलाकात लेशे। कोलकाता में सुभाष चंद्र बोस की जन्म जयंती पर पराक्रम दिवस की करशे उजवणी। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी कोलकाता राष्ट्रीय लाइब्रेरी मैदान में प्रदर्शन उद्घाटन करशे। बिहार में सांसद अधिकारी के धारासभ्य पर अपमानजनक टिप्पणी करनी पड़े भारे। सोशल मीडिया में लोग अपमानजनक शब्दों नहीं यूज कर सके, जो उपयोग कर भाषा उपयोग करो तो कड़क पगल ले। बिहार पुलिस जाहिरनामु बहार पड़ो। बिहार में आरजेडी नेता और चारा कौभांड में सजा भोगी रहे लालू प्रसाद यादव की तबियत लथड़ी, रिम्स हॉस्पिटल में दाखिल करवामां फेफसा में चेप लगवाने कारण श्वास लेवा तकलीफ थी रही थी, जो कि हाल तबियत स्थिर होवानी मिली माहिती। पश्चिम बंगाल में ममता सरकार में वधु एक मंत्री राजीनामु आप्युं। वन मंत्री राजीव बेनर्जीए राजीनामु आप्युं। ममता सरकार पर चूंटणी पहला ज संकटना वादळो छवाया। राजीव बेनर्जी पहलानी केटलीक बैठकों में हाजर न रहता, त्यारे ज पार्टी थी अलग थवानी अटकळो थई रही हती। पश्चिम बंगाल में आ वर्षे एप्रिल अथवा मे महीना में योजाशे विधानसभा की चूंटणी। चूंटणी पहला तृणमूल कांग्रेस और बीजेपी वच्चे हिंसा की घटनाओं में वधारो थयो। बीजेपी केंद्रीय चूंटणी आयोग पास राज्य में सीएपीएफ की तैनाती करवानी मांग करी। दुष्कर्म केस में आसाराम की जामीन अर्जी अंगे 28 जानुआरी चुकादो अनामत। आसारामे पोतानी नादुरस्त तबियत और पत्नी की खराब तबियत कारण जामीन मेलवा अरजी करी। आगामी मुदत में सरकार एफिडेविट रजू करशे। कैनेडा की गवर्नर जनरल जूली पेलेट राजीनामु आप्यु। गवर्नर कार्यालय में कर्मचारीओए जूली पर अयोग्य वर्तन करने आरोप लगवा, कर्मचारी ने सार्वजनिक रीते धमकावा, अपमानजनक करने, डरावा आरोप लगवा। अमेरिका पूर्व राष्ट्रपति ट्रम्प और पत्नी मेलेनिया ने आजीवन सुरक्षा मिले। जयरे ट्रम्प 4 बाळकों ने आना 6 महीना सुधी सुरक्षा अपने। आ निर्णय ट्रम्पे व्हाइट हाउस छोड़ता पहला लीधो कि पची आ सुरक्षा बाइडेने आपी ते जाणी शकायु नथी। अमेरिका राष्ट्रपति जो बाइडेने इमिग्रेशन बिल संसद में मोकल्यू। आ बिल में अनेक सुधाराओं प्रस्ताव मुकवामां आव्यो छे, जे मुजब अमेरिका रहता लाखों इमिग्रेट्स ने नागरिकता मिली शकशे, जेमां 5 लाख भारतीयों पण समावेश। कमला हेरिस उपराष्ट्रपति बनया पछी भारत और अमेरिका संबंधों मजबूत बनया। व्हाइट हाउस प्रेस सचिव जेन साकीए जणाव्युं, तेमणे वधुमां कह्युं छे कि जो बाइडेन भारत साथेना अमेरिका संबंधों ने सन्माननी दृष्टिए जुए छे। अमेरिका में जो बाइडेन राष्ट्रपति पद शपथ लीधा बाद आखरी चीन शुभेच्छा पाठवी, साथ ज बने देशों द्विपक्षीय संबंधों ने सुधारवा माटे पण अपील करी छे। पाकिस्तान ने आता महीना सुधी में एफएटीएफ ने ब्लेकलिस्ट में मुकवामां आवे तेवी शक्यता छे। पाकिस्तान आतंक संगठनों ने नाणाकीय सहाय आपतो होवाथी आ पगला लेवामां आवी शके, ग्रीक सिटी टाइम्स में करवामां आव्यो छे आ दावो। ऑस्ट्रेलिया में सर्च एंजीन गूगले नवा नियमों विरोध करता सर्च एंजीन ने ब्लॉक करने की धमकी आपी। ऑस्ट्रेलिया नवा कायदा मुजब स्थानिक प्रकाशकों समाचार जो गूगल ने देखाय तो गूगले तेनी कीमत चुकवी पड़शे। जो ऑस्ट्रेलिया आ कायदा ने अमल में लावा दबाण करशे तो गूगल तेनी सेवाओं रोकी देशे। गूगल ने फ्रांस साथे थई समझूती, यूरोपियन यूनियन ना नवा कॉपीराइट नियमों स्वीकारवा गूगल तैयारी बतावी। कॉपीराइट नियम हेठळ जो प्रकाशकों समाचार गूगल सर्च एंजीन पर बतावामां आवे तो प्रकाशकों ऑनलाइन प्लेटफॉर्म माथी फी मेळवामां हकदार रहेशे। गूगल आ प्रकाशकों ने रूपिया आपशे।
युक्रेनना नर्सिंग होम में लागी भीषण आग, आगनी घटना में 15 लोगों मृत्यु थया, जारे 5 लोग गंभीर रीते थया इजाग्रस्त, महामेहनते आग पर मेळवामां आव्यो काबू। चीन में वधु एक नवी बीमारी सामे आवी, स्वाइन फीवर थी 1000 भूंड संक्रमित थया, आफ्रिकन स्वाइन फीवर नुं थयुं हतुं स्वरूप सामे आव्युं, संक्रमण थी भूंडना वजन में थई रह्यो छे वधारो। अमदावादना जुहापुरा में गैरकायदेसर बांधकाम तोड़वामां आव्युं, गैरकायदेसर मकान और बंगलो तोड़ी पाड़वामां आव्या, चुस्त पुलिस बंदोबस्त साथे तड़ामार तैयारी करवामां आवी। वडोदरा में प्रतापनगर ब्रांच की बीओबी बैंक में खाताधारक लोकर में राखेल 2.20 लाख रूपया उदई खाई गई, खाताधारक मैनेजर ने फरियाद करी, वर्तर की करी मांग, बैंक की सुरक्षा व्यवस्था पर उठा अनेक सवाल। जामनगर और कच्छ जिला में आज पानी काप, ढांकी पंपिंग स्टेशन में मरामत काम होवाथी पानी ओछू मळशे, 3 जिला में 50 लाख लोगों ने थशे असर। वडोदरा में पालिका नो एक दिवसीय पानी काप, गुरवा पासे पानी लाइन शिफ्टिंग करवानी कामगीरी ने पगले पानी काप, वड़ीवाड़ी पानी टांकी विस्तार में सांजे पानी नहीं मळे, जारे 24 जानुआरीए हळवा दबाण थी ओछा समय माटे अपाशे पानी। पाटणना सांतलपुर में आवेल पर गामे टिलोर नामनु पक्षी जोवा मळ्यु, पक्षीना पग पर टेगिंग करेलु जोवा मळ्यु, टिलोर पक्षी अरब देशना टोळामांथी विखूटु पड्यु होवानु छे अनुमान। राजकोट ने सिविल होस्पिटल में थेलेसेमिया बाड़क ने एचआईवी ब्लड चढ़ावी देवायो होवानो कांग्रेस नो आक्षेप, कांग्रेस नी कलेक्टर कचेरी रजूआत, ब्लड चढ़ाव्या बाद बाड़क नो रिपोर्ट आव्यो एचआईवी पॉजिटिव। वडोदरा में सिटी बस डेपो जन महल में खसेड़वा अंगे थयो विवाद, जूनी सिटी बस डेपो में 170 बसो पार्क थवाती हती व्यवस्था, नवा सिटी बस डेपो में मांड 20 बस ज पार्क थई शके छे, सिटी बस सर्विस ना संचालके कोर्पोरेशन ने लख्यो छे आ मामले पत्र। वडोदरा में सिटी बस डेपो जन महल में खसेड़वा अंगे सिटी बस सर्विस संचालके कोर्पोरेशन ने लख्यो पत्र, बस डेपो में पार्क करवा माटे जग्या आपवा करी मांग, मुसाफरो माटे पूछपरछ बारी शुरू करवा पण कराई छे मांग, साथे कोर्पोरेशन ना 4 स्टेन्ड तो कोई उपयोगी ज होवानुं सिटी बस संचालके जणाव्युं, मुसाफरो ने पड़ी रही छे आ मामले मुश्केली। राजकोटना धोराजी में आशा वर्कर एंड हेल्थ वर्कर्स एसोसिएशन डेप्यूटी कलेक्टर ने आवेदन पत्र, आशा वर्करों ने महीने 6000 फिक्स पगार तेमज इंसेंटिव चुकवानी जोगवाई आगामी बजेट में कराई तेवी मांग करी, शहर कांग्रेस से महिलाओं ने आ बाबते आप्यो छे टेको। सुरेन्द्रनगर शिव शाह मेडिकल कॉलेज कर्मचारियों काळो पट्टी बांधीने विरोध, कर्मचारीओए पगार वधारो करवा अने कायमी करवानी मांग करी, आगामी दिवसों में निर्णय नहीं आवे तो उग्र विरोध की चीमकी उच्चारी। पाटण पालिकानी वाहन शाखाना 64 कर्मचारी हड़ताल पर, कॉन्ट्राक्टरे 2 मासनो पगार न करता कर्मचारी उतरिया छे हड़ताल पर, शहर में डोर टू डोर कचरानुं कलेक्शन अटक्यु, कर्मचारी हड़ताल समेटे तेवी प्रयत्नो। भरूचना नवी वसाहतनी नजीकनी पसार थता अने रेल गोदी रोड ने जोड़ता मार्ग पर खुली गटर सामे स्थानिकोनो रोष, पहला गटरनुं काम करो पछी रोडनुं काम करो तेवी स्थानिकोए मांग करी। सूरतना पाणेसरा विस्तार में हार्दिक नामना युवक पर करायो जीवलेण हुमलो, जूनी अदालत में तीक्ष्ण हथियार वडे हुमलो करवामां आव्यो, गंभीर रीते इजाग्रस्त युवक ने नवी सिविल खाते लई जवामां आव्यो। जूनागढ़ना माळियाहाटीना जूथळ गामे पुत्रे पिताने करी हत्या, पिता पुत्र वच्चे जूना मन दुख होवानुं प्राथमिक तपास में खुल्यु, माळियाहाटीना पोलीसे जीवलेण भरी झीणवट भरी आ मामले तपास तेज करी। वडोदरा में खानगी ट्यूशन क्लास चलावता शिक्षक ने दुष्कर्म गुना में थी जन्मटीप की सजा, नाबालिग विद्यार्थी साथ दुष्कर्म कर्यु, कलाली विस्तार में जय क्लासेस चलावता विनु कतारियाए मार्च 2018 में दुष्कर्म कर्यु हतु। सूरतना सरथाणा में लांच अधिकारी लांच लेते वीडियो थयो वायरल, पुलिस स्टेशन में ज अधिकारी लीधी लांच, पासपोर्ट वेरिफिकेशन माटे अरजदार पास थी एलआईबी डिपार्टमेंट अधिकारी मांगी थी लांच। जूनागढ़ क्राइम ब्रांचे जलाराम सोसायटी विस्तार में T20 क्रिकेट पर सट्टो रमता 5 शख्सों ने झड़प्या, रोकड़ मोबाइल टीवी सहित 10,000 की वधु मुद्दामाल जप्त कर्यो। भावनगर वरल गामे तळाव मांथी बाळकीनो मृतदेह मळ्यो, 2 वर्षनी बाळकी गईकाले थई हती गुम, सवारे महिलाए बाळकीने जोता पोलीस ने करी जाण, बाळकीने मृतदेहने पीएम माटे होस्पिटल खसेड़वामां आव्यो। अमदावादना जुहापुरा में आरोपी ने पकड़वा गई पुलिस पर आरोपीए कार चढ़ावी, पुलिसकर्मी इजाग्रस्त थता सारवार माटे होस्पिटल में खसेड़वामां आव्यो, तपास में आरोपी पासेथी हथियार मळी आवता कायदेसरनी कार्यवाही हाथ धरी।
दाहोद में रामपुरा थी सूरत जती एसटी बस ने नड़ियो अकस्मात। लीमखेड़ा प्रतापपुरा आगे उभेला ट्रक पाछल एसटी बस अथड़ाता छ लोगों ने पहुंची गंभीर इजा। एसटी बस नो ड्राइवर बस मूकीने थयो फरार। अमरेलीना टोड़ा गाम की स्थानिक नदी में युवक डूब्यो। कलाकों की शोधखोल बाद युवक नो मृतदेह मळी आव्यो। मृतदेह बहार काढ़ी पीएम माटे मोकलवामां आव्यो। पोलीसे हाथ धरिया मामले तपास। वलसाड़ना गुंदलाव ब्रिज पर सर्जायो अकस्मात। बाइक पर घरे जई रहेला युवान ने काबू गुमावता बाइक डिवाइडर साथे अथड़ायुं। बाइक अथड़ाता एक युवान नुं घटनास्थळे थयुं मौत। बीजा युवान ने वलसाड़ की खानगी होस्पिटल में लई जवामां आव्यो। रूरल पोलीसे हाथ धरी तपास। भावनगर शहर में चावड़ी गेट और आंबाचोक विस्तार में लागी आग। चावड़ी गेट विस्तार में आवेला गोडाउन में आग लागी जेमां चार जेटली कंपनीओं माल बळीने थयो खाक। आंबाचोक विस्तार में मीणनी फेक्टरी में आग लागी। फायर विभागे बन्ने स्थल पर लागेली आग पर काबू मेळव्यो। अरवलीना शामराजी टेलिफोन एक्सचेंज में एसी में ब्लास्ट थता लागी भीषण आग। आग ने कारण 1000 थी वधु टेलिफोन बंद थया। बीएसएनएल मोबाइल नेटवर्क पण थयुं छे बंद। भावनगर में पीरमबेट टापू खाते डॉल्फिन माछली नो मृतदेह मळी आव्यो। पीरमबेट पर ट्रेकिंग में गयेला प्रवासीओ ने जोवा मळी डॉल्फिन नो मृतदेह। गीर सोमनाथ ना नाळिया मांडवी गाम में एक फार्म हाउस में दीपड़ाए बतक ना शिकार नो प्रयास कर्यो। श्वाने बतक ना बचावा माटे प्रयास कर्यो। शिकार नी समग्र घटना सीसीटीवी कैमरा में थई कैद। सूरत में ट्राफिक जागृत अभियान शुरू। लोगों में जागृति माटे ट्राफिक पुलिसे यमराज मुक्या। नियम नो भंग करनार ने यमराज नियमों विषे आपशे समझण। यमराज ने जोई लोगों में कुतूहल। बनासकांठा में मानवता नथी मानवता मरी परवारी तेवुं उदाहरण सामे आव्युं। सुईगामना राजपूत धनाभाईए पोताने मळेलुं पाकिट मूळ मालिक ने परत कर्युं। पाकिट हता 1 लाख रूपया। मूळ मालिक मनसुखभाईए धनाभाईनुं सारुं ढाळीने सन्मान कर्युं। वलसाड़ कस्तूरबा हॉस्पिटल में रोटरी क्लबे 2 डायलिसिस मशीन दान आप्या छे। रोटरी क्लब ऑफ वलसाड़ अने चेरिटेबल ट्रस्ट संयुक्त उपक्रमे लोकोना लाभार्थे 2 डायलिसिस मशीन दान में आपवामां आव्या। आज भारतीय शेयर बजार सामान्य घटाड़ा साथ खुल्यू सेंसेक्स। 30 अंकों घटाड़ा साथ 49,594.95 पर खुल्यू। जयरे निफ्टी 7 अंकों घटाड़ा साथ 14,583.40 पर खुल्यू।